अक्टूबर के बीच एयरलाइंस की 500 से अधिक फ्लाइट्स को बम से उड़ाने की धमकी मिल चुकी है। ये धमकी कौन दे रहा था, इस उलझन में कई जांच एजेंसियां जुटी हुई थी, लेकिन अब इस मामले में पुलिस ने एक शख्स को गिरफ्तार किया है जो आतंकवाद पर किताब लिख चुका है। जी हां, नागपुर पुलिस ने महाराष्ट्र के माओवाद प्रभावित गोंदिया जिले के 35 वर्षीय निवासी जगदीश उइक को गिरफ्तार किया है। उइक खुद को लेखक बताता है और वो आतंकवाद पर लिखता है। इसके पहले भी साल 2021 में उसे गिरफ्तार किया गया था, लेकिन बाद में पूछताछ के बाद उसे छोड़ दिया गया। बता दें कि जगदीश उइक पर प्रधानमंत्री कार्यालय, टॉप सरकारी अफसरों, उड़ानों और ट्रेनों में बम की धमकी देने के लिए 354 फर्जी ईमेल भेजने के आरोप है।